الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد گرامی قدر حاضرین و سامعین، آن حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ تبارک تعالیٰ نے تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام سے فضیلت بخشی ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا مقام اور مرتبہ تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام سے بلند و بالا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض منهم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات وآتینا عیسی ابن مریم البینات وأیدناه بروح القدس، کہ رسولوں کی جماعت میں سے بعض کو بعض پر ہم نے فضیلت دی ہے، اور بعض کو اللہ پاک نے یہ سعادت عطا فرمائی کہ اللہ پاک نے براہ راست ان سے کلام فرمایا، اور بعض کو اللہ پاک نے یہ سعادت عطا فرمائی کہ انہیں اللہ پاک نے اپنے امر کن سے پیدا فرمایا، جیسا کہ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام ہے۔ یہ ہمارا ایمان ہے کہ تمام انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام سے سب سے بلند و بالا جو مقام ہے وہ پانچ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا ہے، جن کو اولو العزم کہا جاتا ہے۔ حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام، نوح علیہ الصلاۃ والسلام، اور ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام، اور موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام، اور عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام، اور پھر حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ پاک نے ان سب سے زیادہ فضیلت بخشی ہے۔ آ حضرت صلی اللہ تعالی وسلم کو جو اللہ پاک نے کمالات اور خوبیاں دی ہیں، ہر اعتبار سے کامل بنایا۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے جو اصحاب ہیں، صحابہ ہیں، وہ بھی گزشتہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے اصحاب سے افضل اور اشرف ہیں۔ یوں کہہ لیجئے کہ انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد سب سے جو بلند و بالا مقام ہے وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا ہے، اور پھر نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے صحابہ میں بھی مختلف درجات ہیں۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سب سے بلند و بالا مقام سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے۔
फिर सैयदना उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का है, फिर सैयदना उस्मान इब्न अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मकाम है, और फिर सैयदना अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मकाम है, और इन चार के बाद वो छः असहाब जिनको आशरा मुबशरा कहा जाता है कि वो दस अशखास, वो दस सहाबा कि जिन्हें रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मजलिस में जन्नत की खुशखबरी सुनाई है। चार तो यही खुलफाए राशिदीन हैं और छः इनके अलावा हैं, और वो छः हज़रत तलहा, हज़रत ज़ुबैर, हज़रत साद इब्न अबी वक्कास और हज़रत सईद इब्न ज़ैद और अबू उबैदा बिन जर्राह और अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम, ये छः नाम जो मैंने गिनवाए हैं, ये छः और पहले वाले चार, ये आशरा मुबशरा कहलाते हैं। इनमें एक हैं सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो ख़ुद रिवायत बयान करते हैं नबी अलैहिस्सलाम से, और वो इरशाद फरमाते हैं कि मैंने आहदरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़बान से ये अल्फाज सुने, और आहदरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अबू बकरिन फिल जन्ना, अबू बकर भी जन्नत में जाएंगे, उमरु फिल जन्ना, उमर भी जन्नत में जाएंगे, उस्मानु फिल जन्ना, उस्मान भी जन्नत में जाएंगे, और अलीयुन फिल जन्ना, अली भी जन्नत में जाएंगे, अब्दुर्रहमानु फिल जन्ना, अब्दुर्रहमान भी जन्नत में जाएंगे, अबू उबैदा इब्न अल जर्राह फिल जन्ना, अबू उबैदा बिन जर्राह भी जन्नत में जाएंगे, और तलहा तो फिल जन्ना, तलहा भी जन्नत में जाएंगे, और ज़ुबैर फिल जन्ना, ज़ुबैर भी जन्नत में जाएंगे, और साद इब्न अबी वक्कास फिल जन्ना, साद बिन अबी वक्कास भी जन्नत में जाएंगे। ये नौ के नाम लिए और फिर ये लफ्ज़ कहे वल आशिरु फिल जन्ना, और दसवां भी जन्नत में जाएगा, अपना नाम नहीं लिया, अपना नाम नहीं लिया। तो रावी कहते हैं लोगों ने कसम दे दी कि आप बताइए दसवां कौन है, तो फिर इरशाद फरमाया कि अच्छा अगर तुमने मुझे कसम दी है तो फिर सुनो, दसवां सईद इब्न ज़ैद है। अपनी तरफ इशारा करते हुए इरशाद फरमाया दसवां मेरा नाम है। तो इस रिवायत के रावी सईद बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो ख़ुद इन दस अशख़ास में, इन दस जमात में, दस अफराद में शामिल हैं, वो सईद बिन ज़ैद इस रिवायत के ख़ुद रावी हैं, और उन्होंने जब ये रिवायत बयान की तो पहले अपना नाम ज़िक्र नहीं किया तवाज़ों की वजह से, इनकिसारी की वजह से, लेकिन जब उन्हें कसम दी गई, इसरार किया गया, तो फिर उन्होंने अपना नाम ज़िक्र फरमाया और इरशाद फरमाया कि हाँ दसवें से मुराद मैं ही हूँ। पहले ये कहा अल आशिरु फिल जन्ना कि दसवां भी जन्नत में है। लोगों ने पूछा आपको अल्लाह की कसम है आप बताइए दसवां कौन है, तो फिर इरशाद फरमाया कि दसवें से मुराद मैं ही हूँ। ये दस असहाब वो हैं जिनको आशरा मुबशरा कहा जाता है। आशरा का माना दस और मुबशरा खुशखबरी दिए गए, जिनको खुशखबरी सुनाई गई। इन दस के बाद जो मकाम आता है वो अहले बद्र का है, वो अशखास जो बदर में शरीक रहे, आहदरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ गज़वाए बदर में जो शरीक थे, ये 313 की तादाद जिनकी बताई जाती है, ये असहाबे बदर कहलाते हैं। इनके मुतालिक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया कि अहले बदर के हर गुनाह को अल्लाह ने माफ़ कर दिया है, आज के बाद ये जो भी करेंगे अल्लाह पाक मुआखज़ा नहीं करेगा। उन बदर वालों के मुतालिक ये इरशाद फरमाया। फिर उसके बाद मकाम है उन लोगों का जो अहद में शरीक हुए, और फिर उसके बाद अहद में शरीक होने वालों की तादाद 700 के लगभग है, और फिर उसके बाद उन लोगों का मकाम है कि जो हुदैबिया के मकाम पर नबी अलैहिस्सलाम के साथ शरीक थे, और इनकी तादाद 1400 बताई जाती है। और फिर उसके बाद उन लोगों का मकाम है जो मक्का फतह होने से पहले पहले मुसलमान हो गए,
और फिर उनके बाद उमूमी तौर पर सब सहाबा जिन्होंने ईमान की हालत में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और ईमान ही पर जिनका खात्मा हुआ, उन सब के लिए अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया वकुल्लम वादल्लाहुल हुस्ना, अल्लाह ने सब के साथ जन्नत का फैसला फरमाया। अल्लाह पाक ने सब के लिए जन्नत को मुकर्रर कर दिया है, ये सब के लिए फैसला किया, सब के लिए फरमाया रजी अल्लाह अनहुम व रजू अन, अल्लाह पाक उन सब से राजी हो गया और वो सब के सब अल्लाह पाक से राजी हो गए। दो चीज़ें हैं, बंदा भी अल्लाह से राजी हो जाए और अल्लाह भी बंदे से राजी हो जाए। अल्लाह बंदे से राजी हो जाए, अपनी रहमत बरसाए, जन्नत का फैसला कर दे, और बंदा अल्लाह से राजी हो इसका माना ये है कि बंदा अल्लाह तबारक ताला के हर फैसले को तस्लीम करे। तकदीर का जो भी फैसला उसके हक में लिखा गया है और जो अल्लाह पाक की जानिब से आने वाला फैसला है, उस फैसले को बग़ैर किसी कील व काल के आदमी तस्लीम करे, ये माना है कि ये लोग अल्लाह से भी राजी हुए और अल्लाह पाक इनसे राजी हुआ। तो अर्ज़ कर रहा हूँ कि ये सहाबा का मकाम अहले इस्लाम के नज़दीक, उलमाए उम्मत के नज़दीक ये उनके मरातब हैं, और इन मरातब को जानना और इन्हीं मरातब के मुतालिक और इन्हीं मरातब के मुताबिक हमें ईमान रखना, ये हमारे ईमान का हिस्सा है। अब ये जो आशरा मुबशरा 10 असहाब जिनका ज़िक्र मैंने किया है, और फिर उन 10 में से भी सबसे पहले जो 4 जिनका तज़किरा किया है, हज़रत अबूबकर सिद्दीक, उमर फारूक, उस्मान गनी, अली अल मुर्तज़ा, ये खुलाफाए राशिदीन कहलाते हैं, इनको खुलाफाए राशिदीन कहा जाता है। 30 साल इनका दौरे खिलाफत शुमार किया जाता है। फिर इनमें हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, जिनके मुतालिक आज की नशिस्त में कुछ बातें अर्ज़ करूँगा। और हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इंतखाब इसलिए किया कि ज़िलहज्जा की 18 तारीख को हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत है। ये बात हमें मालूम होनी चाहिए, ये हमारे इस्लाम का हिस्सा है, ये हमारी ज़रूरत है कि हमें सहाबा के मुतालिक कुछ मालूमात हों। 18 ज़िलहज्जा सन 35 हिजरी जुमे का दिन था, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत का वाक़या पेश आया। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र मुबारक जब 35 या 34 बरस की थी, तो उस वक्त इन्होंने इस्लाम कबूल किया, गोया के मुकम्मल शबाब और जवानी में थे जब इस्लाम को कबूल किया, और इस्लाम के इब्तदाई लोगों में से हैं। हज़रत सैयदना अबूबकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने मर्दों में बड़ों में सबसे पहले इस्लाम उन्होंने कबूल किया, नबी अलैहिस्सलाम से हिदायत सुनी, इस्लाम ले आए, और फिर आ हज़रत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से वो हिदायत लेकर अपने गिर्द व नवाह में, दोस्त अहबाब में जाके दीन की बात समझाने लगे। चुनाचे सैयदना अबूबकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब गए, तलहा से मुलाकात हुई, ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा इन दोनों से मुलाकात हुई, उस्मान बिन अफ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मुलाकात हुई, उस्मान से रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हज़रत अबूबकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पुराने मरासिम से, और आपस में एक दोस्ती का ताल्लुक़ था, तो जाके उस्मान को समझाया और दीन की दावत दी, और नबी अलैहिस्सलाम पर उतरने वाली वही इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ के मुतालिक बताया। वो बेहद मुतासिर हो गए। यही बात चल ही रही थी कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए। हज़रत सल्लल्लाहु ताला वसल्लम ने हज़रत उस्मान से कहा कि उस्मान, तुम अल्लाह पाक की जन्नत को कबूल करो, मैं तुम्हें अल्लाह की जन्नत की तरफ दावत देने आया हूँ, और अल्लाह पाक ने मुझे तमाम इंसानियत की तरफ रसूल बनाकर भेजा है। बस हज़रत उस्मान कहते हैं कि मैंने न तो कोई मुतालबा किया, बस ये दो बातें जब मैंने सुनी तो ये मेरे दिल में उतर गई, सिर्फ यही दो बातें कि उस्मान, अल्लाह पाक की जन्नत को तुम कबूल करो, और अल्लाह तबारक ताला ने मुझे अपनी जानिब से तमाम इंसानों का रसूल बनाकर भेजा है। कहा इन दो जुमलों ने मेरे दिल में ऐसा गहरा असर किया कि मैं इस्लाम ले आया, और इस्लाम कबूल करने के बाद
अल्लाह तबारक ताला ने बहुत इज़्ज़तें दी। जूद व सखा का तो क्या ही हाल था कि सहाबा में उन अशखास में शुमार होते हैं कि जो बहुत ही ज़्यादा अल्लाह के रास्ते में माल को ख़र्च करने वाले थे। कहीं भी मौका नज़र आता अल्लाह के रास्ते में माल को ख़र्च करने का तो ज़र्रा बराबर दरेग नहीं फरमाते थे। चुनाचे मदीना तय्यबा में जब हिजरत करके सहाबा तशरीफ़ ले गए, हज़रत उस्मान को ये भी शर्फ हासिल है कि पहली हिजरत इन्होंने की हबशा की तरफ, और हबशा में और भी मर्द लोग थे लेकिन वो अकेले हज़रत उस्मान थे जिन्होंने अपनी बीवी हज़रत रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जो नबी अलैहिस्सलाम की बेटी थी, उनके साथ हिजरत की। और आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, उस्मान कायनात का पहला आदमी है कि जिसने अपनी घरवाली के साथ हिजरत की। ये पहला आदमी है जिसने अपनी घरवाली के साथ अल्लाह की रज़ा की खातिर वतन छोड़ा, हिजरत करके हबशा चले गए। चुनाचे एक अरसा हबशा रहने के बाद फिर वापस मक्का मुकर्रमा आए। जब वापस मक्का मुकर्रमा आए तो मदीना मुनव्वरा में जाने की फिजाएं बुलंद हो रही थी और मदीना मुनव्वरा में जाने के अहवाल और हालात साजगार हो रहे थे, तो फिर नबी अलैहिस्सलाम की इजाज़त से मदीना की तरफ हिजरत फरमाई। जब मदीना पहुँचे तो मुसलमानों को पानी का इंतहाई मुश्किल सामना करना पड़ रहा था और पानी की बड़ी किल्लत और तंगी थी। एक ही कुआं था मदीना में बीर रूमा के नाम से, और वो एक यहूदी के पास था और उस यहूदी का कारोबार था, वो उस कुएं के ज़रिए से पानी बेचता था और लोग ख़रीदते थे, मुसलमान भी ख़रीदते गैर मुस्लिम भी ख़रीदते। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने उससे जाकर कहा कि मैं ये कुआं आपसे ख़रीदना चाहता हूँ। चुनाचे हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने उसने मुकम्मल देने से तो मना किया, आधा बेचने पर वो राज़ी हुआ, और आधा बेचने के लिए भी उसने मुंह मांगी, कीमत मांगी, और वो कीमत थी उस वक्त 12,000 दराहिम। 12,000 दराहिम की कीमत बहुत भारी रकम थी, और इस भारी रकम से हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला उन्होंने वो कुआं ख़रीदा। और अब तफसील और तरतीब ये हुई कि एक दिन हज़रत उस्मान की बारी है और एक दिन उस यहूदी की बारी है। यहूदी अपनी बारी में पानी को बेचता था, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला उन्हों की जो बारी थी, जो दिन था, हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला उन्हों ने तमाम मुसलमानों में ऐलान कर दिया कि जो मेरी बारी का दिन है उस दिन तमाम मुसलमानों को पानी भरने की इजाज़त है, किसी मुसलमान से कोई पाई पैसा नहीं लिया जाएगा। और बाद रिवायत में आता है कि ये भी ऐलान कर दिया कि अगर उसके बाद गुंजाइश हो, बच गया मामला, तो फिर अगर कोई गैर मुस्लिम भी लेना चाहता है, भरना चाहता है, तो उसके लिए भी कोई रोक टोक नहीं है, बग़ैर पैसे के और फ्री में सबको पानी फराहम किया जाएगा। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के इस अमल से यहूदी का ये नुकसान हुआ कि जिस दिन उसकी बारी आती तो कोई पानी ख़रीदने ही ना आता, इसलिए कि अगले दिन सब ने भर लिया, मुसलमानों ने तो खूब भर लिया, फिर गैर मुस्लिमों ने भी भर लिया, तो बिल आखिर वो यहूदी दूसरे आधे को भी बेचने पर तैयार हुआ, और दूसरा आधा जो उसने चंद दिनों के बाद फिर बेचा वो 8,000 दराहिम का उसने बेचा। तो इस तरह से पहले की जो फ़रोख्त हुई वो 12,000 की, और दोबारा जो आधा बेचा गया वो 8,000 का, तो 20,000 की कीमत हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला ने दी और ये कुआं मुसलमानों के लिए वक्फ किया। सखावत का तो ये हाल था। ग़ज़वा अहज़ाब की बात है, नबी अलैहिस्सलाम ने ऐलान फरमाया, हज़रत उस्मान के पास उन दिनों खूब माल था, खूब माल लेके रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, दीनार भी, दराहिम भी, और सोने चांदी घोड़े साजो सामान के साथ तैयार। नबी अलैहिस्सलाम ने जब उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये माल देखा और हज़रत उस्मान का ये सदक़ा जो अल्लाह के रास्ते में उन्होंने किया तो देखा तो बहुत खुश हुए, और रिवायत में आता है उन दराहिम को हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी झोली में रखा और अपने हाथों से उन्हें उछालने लगे, और ये इरशाद फरमाया कि आज के बाद उस्मान को इसका कोई अमल नुकसान नहीं पहुंचाएगा, अल्लाह पाक ने इसके अगले पिछले सारे गुनाह माफ़ कर दिए।
सखावत का ये हाल था। हया वो वस्फ था हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सारे के सारे सहाबा हयादार थे लेकिन उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यूँ समझिए कि हयादारी के इमाम थे, हयादारी के इमाम थे, पाक दामनी के इमाम थे। उनमें वो जो हया थी उस हया का क्या कहना। फरमाते हैं कि जब से मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में अपना हाथ दिया हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, जब से बैत हुआ हूँ उसके बाद से मैंने अपने हाथ को किसी जुल्म और ज़्यादती की जगह पर कभी भी इस्तेमाल नहीं किया, किसी को थप्पड़ तक नहीं मारा। ये हया की वजह से नबी अलैहिस्सलाम का एहतराम था कि जो हाथ रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म के साथ मस हुआ है उस हाथ को मैं जुल्म में कैसे इस्तेमाल करूँ, उस हाथ से कभी भी शर्मगाह को न छुआ, उस हाथ से कभी भी किसी मकरूह और नापसंदीदा जगह पर खुजली तक न की। ये हया का हाल था। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी हया को जब बयान फरमाते थे तो आप अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाया करते थे कि उस्मान वो शख्स है कि ज़मीन तो ज़मीन आसमान वाले भी इससे हया करते हैं, फरिश्ते भी इनसे हया कर रहे हैं। एक बार रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमाए हैं, सैयदना अबूबकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए, आप उसी तरह से बैठे रहे, हज़रत उमर आए आप उसी तरह से बैठे रहे, और फिर जब हज़रत उस्मान आए तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सीधे होके बैठ गए और पिंडली मुबारक से कपड़ा ऊपर था आपने उसको ढक दिया। तो लोगों ने पूछा अल्लाह के रसूल पहले दोनों बुजुर्गवार आए आप उसी तरह से बैठे रहे, उस्मान आए आपने हालत को बदल दिया, तो उसी मौके पर ये जुमला इरशाद फरमाया था कि अमा अस्तही मिन रजुलिन तस्तही मिनहुल मलाइका, ऐसे शख्स से मैं हया क्यों ना करूं जिससे अल्लाह पाक के फरिश्ते भी हया करते हैं, आसमानों के फरिश्ते भी इनसे हया करते हैं। चंद खूबियाँ ऐसी थीं जो अपनी ज़िंदगी का मशगला उन्होंने बनाया था। अपनी ज़िंदगी में फरमाया करते थे कि तीन काम तो मुझे बड़े पसंद हैं, तीन काम बहुत पसंद हैं, मैं और आप भी इन तीन कामों को जहाँ तक मुमकिन हो इख्तियार करें, और अगर इख्तियार करेंगे तो अल्लाह पाक क़यामत के दिन उन्हीं के साथ हमारा हशर फरमा दे। अलमर ओ मामन अहब्बा, आदमी जिससे मोहब्बत करता है, जिसके आमाल को पसंद किया करता है, जिसके अखलाक को इख्तियार करता है, जिसकी आदतों को इंसान अपनाता है, अल्लाह पाक उसका हशर उसी के साथ फरमाते हैं। तो वो तीन खूबियाँ क्या थी, फरमाया करते थे इतआमुल जीआन, भूखों को खाना खिलाना मुझे बहुत पसंद है, पता चल जाए कि किसी को भूख है पहुंच जाते थे। अपने घर में बहुत ज़्यादा नाज और नखरे और नेमतों से नहीं रहते थे, सादा ज़िंदगी गुजारते थे, लेकिन अगर पता चल जाए कि किसी के घर में फाका है वो उनसे बर्दाश्त नहीं होता था। एक बार पता चला कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में फाका है, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम अजवाज के घर में कोई शय खाने की नहीं है। एक दिन दो दिन तीन दिन नहीं पता चला, चौथे दिन जब मालूम हुआ इतना रोए और नबी अलैहिस्सलाम से आके जिक्र फरमाया कि आपने मुझे क्यों ना बताया। फिर फौरी गए, जो अपने पास माल असबाब और सामान था उससे खाने पीने की अशिया खरीदी और कुछ नकदी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घरानों में पहुँचाई। जब पता चलता था कि कोई भी शख्स, ये तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घराना था, किसी आम आदमी के मुतालिक भी अगर महसूस होता था तो फौरी पहुंच जाते थे। एक शख्स आए नबी अलैहिस्सलाम सलाम के पास कुछ मांगने के लिए, हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास देने के लिए कुछ नहीं था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे ये कहा कि तुम चले जाओ उस्मान के पास। उस्मान रज़ी अल्लाह तआला के घर पर ये पहुँचे तो अंदर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपनी बीवी हज़रत नाइला रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मुनाकशा कर रहे हैं, किसी बात में झगड़ा हो रहा है, आवाज़ ऊंची हो रही है। और झगड़ा किस बुनियाद पर हो रहा है, झगड़ा इस बात पर हो रहा है उस्मान ये कह रहे हैं अपनी घरवाली से कि आपने आज रात चिराग में बत्ती मोटी डाली है जिससे तेल ज़्यादा ज़ाया हो गया, अंदाजा कीजिए इस बात पर झगड़ा हो रहा, इस बात पर घर वालों को डांट रहे। उस शख्स ने ये आवाज़ सुनी
तो वो कहने लगा दिल दिल में कि ये मुझे क्या देगा जो अपनी बीवी को इस बुनियाद पर डांट रहा है कि आपने चिराग में बत्ती मोटी डाली है जिससे तेल ज़्यादा जल गया है, इसके बुखल का तो ये हाल है, मुझे क्या देगा। नहीं मांगा, दस्तक नहीं दी। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला ने जब दरवाज़ा खोला देखा तो एक आदमी पलट के जा रहा है। अंदाज़ा हो गया कि ये मेरे घर मेरे दरवाजे ही पे आया। बुला लिया उसे, उससे पूछा क्यों आए थे। उसने कहा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सवाल और ज़रूरत लेके आया। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे आपके घर का बताया, यहाँ आया तो देखा तो आप तो अपनी अहलिया से इस बुनियाद पर लड़ रहे हैं, मेरे दिल में ये बात आई कि आप क्या दे पाएंगे। तो फिर ले गए उसे घर और एक थैली में दराहिम भरे, अल्लाहु अकबर, उसे दे दिए। वो इतने थे कि उसकी और उसकी नस्ल को काफ़ी हो जाए, इतना माल था। वो बड़ा हैरान, इधर दराहिम को देखे और इधर हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला के चेहरे को देखे, सोच में पड़ गया। फिर बोलने पे मजबूर हो गया और कहने लगा आप ये तो बताइए कि इधर तो आपका ये हाल देख रहा था कि आप घर में झगड़ रहे थे और दूसरी तरफ मैंने ये देखा कि आपने इतना मुझे दिया कि जो मुझे और मेरी नस्ल को भी काफ़ी हो जाए। तो इरशाद फरमाया वो जो झगड़ा था वो अपनी ज़ात के लिए था, वो अपनी ज़ात का घर का खर्च है इसलिए उसमें झगड़ा था, और ये जो तुझे दिया है ये अल्लाह की रज़ा के लिए दिया है, इसका अजर मुझे अल्लाह पाक देंगे। और तू आया कौन है, कहाँ से, तुझे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भेजा है, ये दो नस्बतें हैं तेरे साथ इसलिए तुझे मैंने इतना दिया है। तो अपने घर की किफ़ायत शियारी का ये हाल था कि इंतहाई हसास थे घर के मामले में, और उधर सखावत का ये हाल था कि एक एक वक्त दस्तरखान पर खाना खाने वाले 80-80 अफराद भी होते थे एक टाइम में। यह हाल था, बहुत ज़्यादा सखावत थी। तो ये जुमला था उनका इतआमुल जियान कि भूखों को खाना खिलाना मुझे बड़ा अजीज़ है। कोई पता चल जाता कि ज़रूरतमंद है, भूखा है, तो उसकी ज़रूरत पूरी करते थे। और दूसरा अमल जो ज़िंदगी का मशगला, किस्वतुल उरियान, ज़रूरतमंदों को कपड़ा पहनाना मुझे बड़ा पसंद है। पता चलता कि कोई आदमी ज़रूरतमंद है, उसके पास कपड़ा नहीं है, उसके लिए कपड़े का बंदोबस्त करते। हदीसे पाक में आता है कि जिसने इस दुनिया में किसी मुसलमान को कपड़ा पहना दिया, ज़रूरतमंद को कपड़ा फराहम किया, अल्लाह पाक इसके बदले में कपड़ा पहनाने वाले को जन्नत का जोड़ा पहनाएगा। तो बस वो लोग ऐसे थे कि अल्लाह की मर्ज़ी, अल्लाह की मंशा के मुताबिक अमल करते जाते थे। और तीसरी खूबी बड़ी अहम, वो इरशाद फरमाया करते थे वह तिलावतुल कुरान, और कुरान मजीद की तिलावत करना भी मुझे बड़ा पसंद है। ये तीन अमल, भूखों को खाना खिलाना, ज़रूरतमंदों को कपड़ा फराहम करना, और तीसरा कुरान मजीद की तिलावत करना। और मालूम है तिलावत का क्या हाल था, अजीब हाल था, सारी रात खड़े होकर कुरान पढ़ते थे। और कई बार ऐसा होता जब शगफ तारी हो जाता, पढ़ने में लुत्फ आता नमाज में, तो एक ही रात के अंदर पूरा कुरान भी पढ़ देते थे। यह हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला से मुतअद्दद बार ऐसा हुआ कि एक ही रात के अंदर पूरा कुरान पढ़ दिया। बात ज़ौक़ की है, शौक़ की है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वालिहाना मोहब्बत का ये हाल था कि एक एक अमल में नबी अलैहिस्सलाम की इत्तबा करते थे। एक बार वज़ू फरमा रहे तो किसी ने देखा कि हज़रत उस्मान वज़ू कर रहे हैं और हंस रहे हैं, मुस्करा रहे हैं। आदमी कोई है नहीं, कोई बात करने वाला है नहीं कि जिसके सामने आदमी हंसे। देखने वाले ने देखा कि हज़रत उस्मान हंस रहे हैं, वज़ू से फारे हुए, और फिर उसने पूछा कि आप हंस रहे थे, मुस्करा क्यों रहे थे। कहा मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक मरतबा इसी तरह से वज़ू के दौरान मुस्कराते देखा, इसलिए ऐसा कर रहा। इत्तिबा का ये हाल था। एक बार मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे और घर से गोश्त मंगवाया, मस्जिद में ही तनावल फरमाया, खाया, और फिर खाने के बाद
कुल्ली की और नमाज के लिए खड़े हो गए। तो इरशाद फरमाया, इसी जगह पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोश्त तनावल फरमाया था और फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुल्ली की थी और आप अलैहिस्सलाम ने दोबारा से नया वजू नहीं फरमाया, पुराने ही वजू के साथ आप अलैहिस्सलाम ने नमाज पढ़ी है। मैंने आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा में आज ये काम किया है। तो इत्तिबा नबवी का ये हाल था। और खौफ खुदा मत पूछिए क्या हाल था कि अक्सर कब्रिस्तान से जब भी गुजरते थे तो रोते थे, जनाजे को देखते थे तो रोते थे, आखरत का तज़किरा छेड़ता था तो उससे बहुत रोते थे। इतने रोते बस अवकात दाढ़ी तर हो जाया करती थी। पूछने वालों ने पूछा कि आप क्यों रोते हैं, आखिर इसमें क्या चीज़ रखी है आखरत के तज़किरे में, जनाजे को देखकर, कब्र को देखकर आप दीदा हो जाते हैं, आप रोने लग जाते हैं। तो इरशाद फरमाया करते थे कि मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है कि जन्नत ये कब्र या तो जन्नत के बागों में से एक बाग है या जहन्नम के घड़ों में से एक घड़ा है। ये मिट्टी का ढेर नहीं है, ये मिट्टी का ढेर नहीं है। ये हम अपने मैयत को डाल के आ जाते हैं, ये मत समझो कि बस मिट्टी में दबा के आ गए। नहीं नहीं, अब ये जन्नत है इसकी या इसकी जहन्नम है। अगर ये नेक है, साले है, अच्छा है, नेक आमाल करने वाला है, तो यही जो मिट्टी का ढेर हमें दिखाई देता है हकीकत में इसके लिए ये जन्नत है। और अगर ये बद है, बुरा है, तो यही जो मिट्टी का ढेर हमें दिखाई देता है यही इसकी जहन्नम है। अंदर आग जल रही है, आप खुल के देखें आपको नज़र नहीं आएगा, इसलिए कि आलम बरज़ख है, बरज़खी ज़िंदगी के अहवाल हमें दिखाई नहीं देते। और क्यों नहीं दिखाई देते, इसलिए कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह पाक से दुआ की है कि अल्लाह पाक इस मामले को तुम्हारे से मख्फी रखे, और अगर मुझे ये डर न होता कि तुम मुर्दों को दफन करना छोड़ दोगे तो मैं अल्लाह पाक से ये दुआ मांगता कि अल्लाह पाक आपको कब्र के अहवाल दिखाता कि क्या होता है। वल्लदी नफ्सी बियदी لو تعلمون ما اعلم لضحكتم قليلا ولا بكيتم كثيرا। अल्लाह पाक की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है, खबर के अहवाल जो मैं जानता हूं, अगर तुम्हें पता चल जाए لضحكتم قليلا तुम्हारा हंसना खत्म हो जाए, ولا بكيتم كثيرا और तुम रोने लग जाओ, ولا خرجتم الى السعدات تجأرون الى الله और तुम जंगलों को निकल जाओ अल्लाह पाक की पनाह मांगते हुए अल्लाह को राजी करने के लिए। वमा तलज्जज तुम बिन निसाए अलल फुरशास्त और तुम नर्म और गुदाज बिस्तरों को छोड़ दो और तुम अपनी बीवियों से लुत्फ अंदोज होना छोड़ दो, अगर वो अहवाल जो कब्र के मुझे मालूम हैं अगर तुम्हें पता चल जाए तो तुम्हारी ये कैफियत बन जाए, तुम बर्दाश्त न कर सको। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन इरशादात के बाद, इसलिए कि इन इरशादात पर उन लोगों का ईमान था, इन फरमानों पर उनका ईमान था, इन अक़वाल पर उनका ईमान था। नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, आप अलैहिस्सलाम के फरमान को देखने से ज्यादा यकीन रखने वाले थे, देखने से ज्यादा वो अपनी नजरों के, अपनी आंखों के मुशाहदात को जुटला देते थे नबी इस्लाम के इरशाद के मुकाबले में। उनकी जबान से जो निकली हुई बात थी उस बात पर वो यकीन था, जो देखी चीज पर यकीन नहीं करते थे। अल्लाह के नबी ने बताया ये ज्यादा हक है, हमें जो नजर आ रहा वो गलत है, अल्लाह के नबी ने जो फरमाया वो हक है, वो सच है। तो ये खौफ का हाल था मेरे अजीज दोस्त और बुजुर्गों। आज हम में से हर आदमी की जरूरत है कि हम भी अपनी आखरत को याद करें, हमें भी मरना है, हमें भी उस कब्र में जाना है, उस कब्र से सवाल होगा, वहाँ पाला पड़ना है हर इंसान, चाहे महल में रह रहा तो जब भी आखिरी मकाम वही कब्र है, चाहे एक झोंपड़े में रह रहा जब भी आखिरी मकाम दोनों का बराबर ही है। इब्तिदा जैसी कैसी भी हो, इंतहा दोनों की एक ही है, मिट्टी ही मिट्टी है। किस चीज़ पर इंसान गुरूर करे, किस चीज़ पर इंसान तकब्बुर करे,
कि इंतहा इसकी मिट्टी, इब्तिदा एक पानी का कतरा, नापाक कतरा, और इंतहा मिट्टी का ढेर है, बीच में थोड़ी सी जिंदगी है। उस जिंदगी पर आदमी क्यों घमंड करे? माल आ गया, अपना नहीं है, अल्लाह का है। ताकत है, अपनी नहीं है, अल्लाह की दी हुई है। इज्जत है, अपनी नहीं है, अल्लाह की दी हुई है। जो कुछ है अपना नहीं है, अल्लाह का दिया हुआ है। सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुकूमत दी, इकरार करवाया, ये कहो हादा मिन फजल रब्बी, ये मेरे अल्लाह का फजल है, ये मेरा कुछ नहीं। कारून था, उसने ये कहा कि ये सब कुछ मेरा है। قال انما اوتيته على علم عندي, ये सब मेरा है। जब उसने मेरा है ये कहा, उसी मेरे के अंदर ही धंसता हुआ जमीन में चला गया। इस बात ने, इस बोल ने उसको ऐसा हलाक कर दिया और पकड़ लिया। फिरौन ने कहा ली मुल्क मिस्र वहादिहि अनहार, अरे साहब मुल्क मिस्र मेरी सल्तनत है, ये नहरें ये मेरे हुक्म से चलती हैं, ये दरिया ये मेरे हुक्म से चलता है। वही दरिया जिसको कहता था मेरे हुक्म से चलता है, वही उसकी हलाकत का जरिया बना। तो अल्लाह पाक ने हजरत अंबिया अलैहिस्सलाम के तज़किरे सुलेमान की हुकूमत का क्यों जिक्र फरमाया? इसीलिए कि देखो हुकूमत और सल्तनत के होते हुए भी अल्लाह पाक को उन्होंने खुश किया, राजी किया। उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु साहिब माल होने के बावजूद भी, अब्दुर्रहमान इब्न औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु साहिब माल होने के बावजूद भी अल्लाह को राजी किया। तो माल के साथ भी अल्लाह को राजी किया जा सकता है, दुनिया की सल्तनत के साथ भी अल्लाह को राजी किया जा सकता है, दुनिया के इख्तदार के साथ भी अल्लाह को खुश किया जा सकता है। तो उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के खौफ खुदा का यह हाल था। और फिर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वो वालेहाना मोहब्बत और अकीदत थी, वो एहतराम था कि नबी अलैहिस्सलाम के शहर मुबारक में खून रेजी नहीं होने दी। और हज़रत अली ने, दीगर अशखास ने, सहाबा ने यह कहा कि आप हमें इजाज़त दें, जिन लोगों ने आपके घर का घेराव किया हुआ है, मुहासरा किया हुआ है, हमें इन्हें कत्ल कर दें। दो बातें हैं, या तो आप खिलाफत छोड़ दें और हम नया खलीफा नामजद करके हम इनसे निमट लें। तो इरशाद फरमाया, भाई मुझे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह इरशाद फरमाया था कि अल्लाह पाक तुझे एक कमीज पहनाएगा और लोग उसको उतारने की कोशिश करेंगे तुझसे, आप मत उतारिएगा। वो कमीज खिलाफत थी कि अल्लाह पाक ने मुझे ये खिलाफत अता फरमाई है, मैं इसको हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक नहीं छोड़ सकता। बाकी रही ये बात के कत्ल करवा दिए जाएं, मैं इसकी इजाज़त नहीं देता कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक शहर के अंदर खून रेजी हो। फिर जुमे का दिन था, थोड़ी देर जुमे से पहले आराम फरमाया, रोज़े में थे और कुरान मजीद की तिलावत फरमा रहे थे। और जब बेदार हुए तो फिर अपनी अहलिया को बुलाया और ये इरशाद फरमाया कि अब मेरी शहादत का वक्त आ गया है। अब मैंने ख्वाब में देखा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु और उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु तीनों तशरीफ़ फरमा हैं और मुझे ये इरशाद फरमा रहे हैं कि उस्मान आज इफ्तारी आपने हमारे साथ करनी है। तो बस मुझे यकीन है कि मेरा आखिरी टाइम आ गया है। तो इस तरह से जान दे दी उन्होंने नबी अलैहिस्सलाम के शहर का, आप अलैहिस्सलाम के घराने का, नबी अलैहिस्सलाम की मस्जिद का तकद्दस पामाल नहीं होने दिया। आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस कदर एहतराम करते थे। तो मेरे अजीज़ दोस्त और बुज़ुर्गों, बहुत बुलंद वाला वो लोग थे, जो उनकी वो आदात और वो सिफात आपके सामने जिक्र की गई हैं, जो हमारे लिए काबिल इत्तिबा हैं, हम इत्तिबा करने की कोशिश करें। खौफ खुदा का जो हाल था, हम अपने अंदर पैदा करने की कोशिश करें। और सखावत का जो आलम था, अपने अंदर लाने की कोशिश करो। कुरान मजीद की तिलावत का जो हाल था, अपने अंदर पैदा करने की कोशिश करें। और ज़रूरतमंदों को खाना खिलाना और ज़रूरतमंदों को कपड़ा पहनाना, ये जो खूबियाँ थीं, इन खूबियों को अपनाने की कोशिश करें। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो आदमी जिससे मोहब्बत करेगा और जिसकी वज़ा क़ता इख्तियार करेगा, जिसकी आदात और अतवार को इख्तियार करेगा, अल्लाह पाक उसका हशर उसी के साथ फरमाएगा। अल्लाह पाक मुझे भी आपको हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए।
है।